राहुल को 3 दिन से खांसी हो रही थी। उसने सोचा, क्या मुझे एंटीबायोटिक लेना चाहिए? लेकिन हर खांसी के लिए एंटीबायोटिक लेना जरूरी नहीं होता। खांसी के मुख्य कारण होते हैं वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन या एलर्जी। सिर्फ बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे ब्रोंकाइटिस या निमोनिया में डॉक्टर एंटीबायोटिक रेकमेंड करते हैं, जैसे अमोक्सिसिलिन, अजिथ्रोमाइसिन या सेफिक्सीम। लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह के ये दवाई लेना गलत है। इससे बॉडी में एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस हो सकता है, जिसका मतलब है कि फ्यूचर में दवा का असर कम हो जाएगा। इसलिए याद रखिए, खांसी हो तो तुरंत एंटीबायोटिक ना लें, पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें। अपनी सेहत और परिवार की सुरक्षा आपके हाथों में है।